चीनी क्या बोल रहा है चीनी? खाना खाया वो? इधर आ, आजा आजा। तालीम, ये तालीम की खबर? तालीम, इसका नाम चूसू है, चूसू चूसू। मामा खा लिया ना वो अकेला, देख। ऑमलेट नहीं खाती। क्यों, क्या खाएगा फिर वो? ऑमलेट ही खाएगा ना वो। ये देखो, इसको देखो पहले, ये अपना बिंदास है, खाने पे ध्यान दिया वो। ये कहाँ बैठ गया? ये देख, किधर बैठ गया? गुस्सा हो गया क्या वो? कहाँ है इसका? क्या कर रही है? नहीं, क्या कर रही है? ये छोटा बिल्ली इधर है, असली बिल्ली तो इधर है। बाय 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 बाय। ये बच्चा फिर से आ गया ये। बाय बाय बोल, थोड़ा बोल, आवाज लगा। बोल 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 बाय। मतलब बहुत खतरनाक है। म्याऊ। देख लो, आ गया। बाय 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 बाय।